नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ कैसे आप अपने पोको M4 Pro 5G फ़ोन को आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आप पोको M4 Pro 5G फ़ोन यूज़ करते हैं और आपका आवाज़ बहुत ही स्लो हो गया है तो यहाँ पर एक सेटिंग देख सकते हैं, मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है तो इस सेटिंग को आप लोग को ऑन कर देना। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका पोको M4 Pro 5G फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, ऐसे ही कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने के बाद आप लोग को आ जाना है अपने फ़ोन के सेटिंग में आ जाने के बाद आप लोग को नीचे साउंड एंड वाइब्रेशन में आ जाना है। उसके बाद से आप लोग को मीडिया वॉल्यूम को फुल कर लेना है। इससे भी आपका फ़ोन का आवाज़ बहुत ही इंक्रीज हो जाएगा। तो दोस्तों चलिए दूसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद आप लोग को एक्सेसिबिलिटी में आ जाना है। उसके बाद से आप लोग को नीचे ऑडियो एडजस्टमेंट में आ जाना है। तो दोस्तों देख सकते हैं मोनो ऑडियो। तो दोस्तों देख सकते हैं मोनो ऑडियो, यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है तो इस सेटिंग को आप लोग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका पोको M4 Pro 5G फ़ोन का आवाज़ बहुत ही बूस्ट हो जाएगा। तो दोस्तों चलिए तीसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद आप लोग को सिस्टम में आ जाना है। उसके बाद आप लोग को नीचे डेवलपर ऑप्शन में आ जाना है। उसके बाद आप लोग को नीचे आ जाना। नीचे आने के बाद तो दोस्तों, यदि आप पोको M4 Pro 5G फ़ोन यूज़ करते हैं और आपका आवाज़ बहुत ही स्लो हो गया है तो यहाँ पर एक सेटिंग देख सकते हैं, डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन को आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है तो इस सेटिंग को आप लोग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका पोको M4 Pro 5G फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो दोस्तों यही 3 सेटिंग करना है। उसके बाद से आपके पोको M4 Pro 5G फ़ोन का आवाज़ बहुत ही बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।